everyone and welcome to this program. Namaskar, aap arek ko is karyakram mein swagat karte hain. Thank you for being a part of what God is doing in your life. आपकी जिंदगी में जो प्रभु कार्य कर रहा है उसमें एक भाग होने के लिए धन्यवाद. God is going to definitely speak in your life today. आज निश्चय परमेश्वर आपकी जिंदगी से बात करने वाले हैं. And God is going to bless you. और परमेश्वर आपको आशीष देने वाला है. Because the word of God says. क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है. Those who hope in him. जो उस पर आशा रखते हैं. Shall never be disappointed. वे कभी निराश नहीं होंगे. We hope on other things. बहुत सी चीजों में हम भरोसा रखते हैं. We put our trust in the things of the world. इस संसार के वस्तुओं में हम भरोसा रखते हैं. Many times God becomes our last resort. कई बार जो है परमेश्वर हमारे लिए अंतिम जो है चुनाव रहते हैं. When we have done other things. बाकी चीज करने के बाद. When we have taken our patient to the best doctors. जब अपने मरीज को एक अच्छे जो है डॉक्टर के पास ले जाने के बाद. When nothing works out. जब सब कुछ खत्म हो जाता है. We take the name of God. तब हम परमेश्वर के नाम को लेते हैं. But God is ever so patient. मगर फिर भी परमेश्वर धीरज रखता है. God is ever so faithful. निरंतर परमेश्वर वफादार है. He keeps waiting. वो इंतजार करते रहते हैं. He is never disappointed that you came to him at the last resort. वो कभी निराश नहीं होते हैं कि आप अंतिम चुनाव में परमेश्वर के पास आए हैं. He does not carry an ego. वो स्वाभिमानी नहीं है. He is not offended by your actions. आपके कार्य की वजह से ठोकर नहीं खाता है. He waits and watches over you. इंतजार करके आपके लिए जो है देखते रहते हैं. Even as you're watching this program today. जैसे आप इस वक्त इस कार्यक्रम को देख रहे हैं. Maybe many of you might be thinking, oh, I have nothing much to do. आप में से कई सारे लोग सोचते हैं मेरे पास बहुत कुछ नहीं है करने के लिए. Let me switch on the television. मैं अभी टीवी चालू कर लेता हूँ. And let me hear what these people are saying. सुनने पाऊँ ये लोग क्या कह रहे हैं. My dear friends, प्रिय मित्रों, you are in the right place. सही स्थान में हैं आप. God wants to speak to you. परमेश्वर आपसे बात करना चाहता है. Let's read from John chapter 4 verse 1 to 42. I am यूहन्ना रचित सुसमाचार चौथे अध्याय 1 से लेके 42 पद पढ़ें. I am not going to read the whole thing. मैं संपूर्ण पढ़ने वाला नहीं हूँ. I want you to read in your time when you have. मैं चाहता हूँ कि जब आपके पास समय होगा आप पढ़ के देखिए. Let me take your attention to this particular verse in that story. इस कहानी की जो एक खास जो वचन है उसकी ओर मैं आपके ध्यान ले जाना चाहता हूँ. Verse 4. चौथा पद. He needed to go through Samaria. और उसको सामरी से होकर जाना अवश्य था. He needed to go through Samaria. सामरी से होकर जाना अवश्य था. Isn't it interesting? क्या ये दिलचस्प नहीं है? If we look at the map of Israel of those times, उन दिनों की जो है इसराइल की अगर नक्शा आप देखते हैं. On the north side is Galilee. और उत्तरी दिशा में जो है गलील है. And then there is the entire land of Samaria. और उसके बाद जो है संपूर्ण जमीन है सामरिया. And then the southern part is Judea. और उसके दक्षिणी भाग जो यहूदा है. And the Samaritans were a particular tribe called the mixed tribe. और ये सामरी लोग जो है खास रीति से ये जो है मिलावट किए गए कुल थे. The Jewish history tells that this Samaritan were a mix up of Jews and non-Jews people. और इसराइल के इतिहास बताता है ये सामरी लोग जो थे इसराइल के कुल के वाले और बाकी के कुल के साथ मिले हुए थे. And that's why they were cut off from the Jewish society. यही वजह था यहूदा के समाज से उन्हें अलग कर दिया गया था. A Jew would not never cross a Samaritan territory. और यो यहूदी जो है सामरी इलाके से पार नहीं करता है. On the western side was the Mediterranean Sea. और जो पश्चिम की ओर जो मेडिटेरेनियन की समुद्र है. And on the eastern side was the Jordan River. और पूरब के तरफ में जो यर्दन नदी है. And there is a vast stretch of land called Samaria. और इसमें फैला हुआ एक बड़ा जमीन है जिसे सामारिया कहते हैं. And if somebody had to go from Judea to Galilee. अगर किसी को यहूदा से गलील के लिए जाना है. The person took the whole route round Samaria. और वो व्यक्ति जो है सामरी के दूसरे तरफ से घूम के जाता है. It might take many days. हो सकता है ज्यादा दिन लग जाए. But walking through Samaria would be a shortcut. हो सकता है सामरिया के बीच में से जाना संक्षिप्त होगा. But their religion did not allow them to do so. मगर उनका धर्म उन्हें अनुमति नहीं दिया ऐसे करने के लिए. They would rather walk all the way around. वो घूम के जाने वाली रास्ता पसंद करते थे. Rather than walking through Samaria. बल्कि जो है उस सामरिया के बीच में से जाना.
That's why this is an interesting verse. इसलिए ये पद बहुत ही दिलचस्प है. Why did Jesus need to go through Samaria that day? उस दिन में यीशु को सामरी से होके जाने की आवश्यकता क्या था? What provoked him to go through Samaria? उसे जो है उस रास्ते में जाने के लिए क्या उकसाया है? What prompted him to go through that route that no Jew could ever walk? जिस रास्ते में कोई भी यहूदी नहीं जाता है, उसे कौन सी बात थी उकसाया कि उस रास्ते में जाएं? The Jews did not know even what was happening in that land. यहूदी ये भी नहीं जानते थे कि उस ज़मीन में क्या हो रहा है. Because they lived a cut-off community or a cut-off group. क्योंकि जो है उनसे जो है अपने आप को अलग किया हुआ एक समाज के समान रहते थे. Now Jesus is becoming very adventurous here. ये यीशु ने जो है एक साहसपूर्वक कार्य किए यहाँ पर. He is walking through that land where Jewish people never walked. वो उस जमीन में चलने लगे जो कोई भी यहूदी नहीं जाता है. He took a direct route. एक सीधा रास्ता उन्होंने लिया. It's very amazing. ये बहुत ही अद्भुत है. Nothing happens by accident. कोई भी बात इत्तेफाक से नहीं होता है. Nothing happens just because, oh, it might have happened because of coincidence. कई लोग सोचते हैं कि ये सिर्फ जो है ऐसे इत्तेफाक में हुआ, कभी ऐसे होता नहीं है. That very morning, उसी सवेरे, Jesus had already decided that something supernatural was going to take place on that way. यीशु ने पहले से ही सोच लिया है कि जो है इस स्थान में कुछ अलौकिक चीज होने वाला है. There was someone waiting whom his life had to touch. और वो एक जिंदगी वहां पर इंतजार था जिसको इसे छूना जरूरी था. His disciples did not know that. उसके बारे में चेले नहीं जानते थे. Even the people of Samaria did not know that. सामरी के लोग भी नहीं जानते थे. Even the woman who in the well did not know that. और जो कुएं के पास आने वाली वो महिला भी नहीं जानती थी. Even the very Samaritan woman did not know that. वो सामरी स्त्री भी उसे नहीं जानती थी. Oh, it was an ordinary day for her. उसके लिए एक सामान्य दिन ही था. Jesus came with his disciples. यीशु अपने चेलों के संग आया. And let me pictureize with you. मैं आपके साथ उसको चित्र करके देखना चाहता हूँ. There is a Jacob's well over there. वहाँ याकूब का कुआं है. And in a distance there is Joseph's tomb. और उसे थोड़ी दूर में यूसुफ का कब्र है. And then there is a resting place. और वहाँ पे जो है विश्राम करने वाला जगह है. And then people from all over the place came to that well to draw water. उस जमीन के सारे लोग वहाँ पर आते थे पानी भरने के लिए. And the well was deep. और वो कुआं बहुत गहरा था. So as soon as Jesus rested on that place, जिस वक्त यीशु उस स्थान में विश्राम किए, his disciples wanted to go and get some food. और वो चेले गए थे कि उसके लिए एक भोजन लेके आए. They were hungry. वे सब भूखे थे. It was noon time. वे एक दोपहर का वक्त था. And his disciples went away. और वो चेले निकल गए. And as Jesus was sitting by the well, जब उस कुएं के पास यीशु बैठा हुआ था, there comes this woman. वहाँ ये महिला आती है. She is a well-known woman in her community. वो अपने समाज में एक प्रसिद्ध स्त्री थी. Everyone knows her by her bad names. उसके बुरे नाम से सब उसे जानते थे. She might have put on a lot of cosmetics. अपने पर कई सारे सिंगार की वस्त्र डाली होगी. She wanted to look pretty. वो जो है सुंदर दिखना चाहती होगी. Oh, she came during the daytime. और वो दिन के समय पर आई. Why did not she come in the morning? क्यों ना वो सवेरे क्यों नहीं आई? Because in the morning there were other people in the well. क्योंकि जो बाकी के लोग जो कुएं के पास होते थे सवेरे. They were reputed and respected people from the society in the well. उस समाज के लिए एक बहुत ही जाने माने जो है बहुत ही आदरणीय लोग भी आए होंगे. So they had to draw water. उनको पानी लेना है उस कुएं से. If that woman came to the water in the morning, अगर वो महिला जो है सवेरे के वक्त उस कुएं के पास आती, everyone would make fun of her. हर एक व्यक्ति ने उसका मजाक उड़ाया होगा. Because she was hated in the society. क्योंकि वो समाज के द्वारा घृणित की गई थी. She did not have a good name. उसका अच्छा नाम नहीं था. She was a social outcast. और वो समाज के द्वारा नीचे गिराई हुई थी. So she did not come in the morning. इसीलिए वो सवेरे नहीं आई. It was noon time. ये दोपहर का वक्त था. And in desert, noon time is the hottest time of the day. और रेगिस्तान में जो है दोपहर का समय बहुत ही गर्माहट का समय होता है. Not many people walk around. बहुत सारे लोग चलते फिरते नहीं हैं. Many of them take rest. बहुत सारे लोग विश्राम करते हैं. And they don't come to the well in the daytime. और वो उस समय पर जो कुएं के पास नहीं आते हैं. So when everyone is resting in their homes, जब बाकी सब अपने कमरे घर पे जो है विश्राम कर रहे हैं, she quietly comes to the well. वो आराम से जो कुएं के पास आती है. But she is shocked now. अभी वो अचंभित हो गई. Because there is a man sitting by the well. मगर एक पुरुष अभी उस कुएं के ऊपर बैठा हुआ है. She had never seen a man sitting by the well. उसने कभी जो कुएं के ऊपर एक पुरुष को बैठा हुआ नहीं देखी है.
That too in the daytime. वो भी दोपहर के वक्त में. There may be men who came in the morning. हो सकता है सवेरे को कोई कोई पुरुष लोग आए हो. Or maybe some in the evening. हो सकता है शाम को आते हो. But to see a man sitting by the well in the daytime was very unusual for her. मगर जो है दोपहर के वक्त एक पुरुष को जो है कुएं के पास बैठा रहना बहुत ही अजनबी बात है. She shocked for a while. चौंक गई वो थोड़ी देर के लिए. But then. मगर बाद में. She thinks about talking to him. आओ उससे बातचीत करने लगती हैं. Maybe she starts humming a song. हो सकता है वो गीत गुनगुनाने लग गई हो. She starts singing a song. हो सकता है गीत गाई हो. To draw his attention. ताकि उसकी ध्यान केंद्रित करें. And as soon as Jesus saw her. जिस वक्त यीशु ने उसे देखा. He asks. और वो मांगता है. Woman, can you give me some water to drink? हे स्त्री थोड़ा पानी पिला सकती है क्या? And this woman is shocked even further. और ये औरत और भी चौंक गई. Because she sees that he is a Jew. क्योंकि उसने देखी ये तो यहूदी है. Leave alone walking that road. और वो अकेले उस सड़कों में चल रहे हैं. Jews don't even talk with Samaritans. और यहूदी सामरी लोगों से बातचीत तक नहीं करते हैं. It is below their dignity. और उनके आदर का नीचे है. So she says. वो कहती है. How is it that you being a Jew? और ये कैसे हो सकता तुम तो यहूदी हो. How are you asking a drink from me? कैसे मुझे कह सकते हो पानी पिलाने के लिए. Because you Jews have no dealings with us Samaritans. क्योंकि जो यहूदी सामरी के साथ कोई संबंध नहीं रखता है. There is the first problem that the woman has. और यही पहला समस्या था उस स्त्री के लिए. She has someone standing right in front of her. उसके सामने कोई एक व्यक्ति खड़ा है. But she is closed in her chamber of caste and communalism. अपने जाति और अपने जो समाज के विषय में ही वो छोटे कमरे में बंद है. She thinks that oh, this is what God has made all of us about. और वो यही सोचती थी कि हम सबको इसीलिए बनाया है. In India we have high caste and low caste. हमारे भारत में ऊंची जाति नीची जाति है. The upper ones in the society and the lower ones in the society. समाज में ऊंचे स्तर के लोग नीचे स्तर के लोग. But God never created an upper caste and a lower caste. मगर परमेश्वर ने ऊंची जाति नीची जाति नहीं बनाया. God did not make a person in upper influence of the society and lower strata of the society. और परमेश्वर ने जो है ऊंचे समाज को प्रभाव करने वाले या नीचे स्तर में जो है चिंता करने वाले लोगों को नहीं बनाया. He created man and woman. और परमेश्वर ने स्त्री और पुरुष बनाया. That's what God looks at. और उतना ही प्रभु देखता भी है. So this woman tells God has a problem. और यहाँ पे वो देखती है यहाँ पे समस्या है. See, her first problem is she thinks that God cannot meet her need. और उसका पहला समस्या है परमेश्वर उसकी जरूरत को पूरा नहीं कर सकता है. She was thinking, how can you do this? वो कहती है कि तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? You cannot do it. आप ऐसे नहीं कर सकते हैं. And then the next thing. अगली बात. She has a cover up of religion. और धार्मिकता की एक ढाप उसके पास है. She seemed religious at the first sight. पहले नजर में नजर आता है कि वो धर्मी है. And she tried to cover her weakness with her religious talks. और अपनी जो कमजोरी वाली बातों को जो है अपनी धार्मिक बातों से छुपाना चाहती थी. She has so much religious knowledge over her. और धर्म की कई प्रकार की ज्ञान उसके पास था. She tells, "Oh, you all worship in Jerusalem." और कहती तुम सब तो यरूशलेम में आराधना करते हो. And we worship in Mount Gerizim. हम जो गरासिम के पर्वत पर आराधना करते हैं. So how can you say that God is here or there? और आप कैसे कह सकते हैं कि प्रभु यहाँ वहाँ है? Which is the true God? सच्चा परमेश्वर कौन है? She was pretty religious. यहाँ पे थोड़े धर्मी जैसी निकलने लगी. Her head was full of religious knowledge. उसका सिर में जो है धार्मिक बुद्धि से भरा हुआ है. But religion did not take her much far. मगर धर्म उसे बहुत लंबे समय तक लेके नहीं गया. Problem number two. दूसरा समस्या. She thought that God could be a substitute. वो सोचती थी परमेश्वर जो है किसी के बदले में ही है. Her heart was deceiving her every time. उसके हृदय हर वक्त उसे धोखा दे रहा था. She was continually making choices only to regret later. और वो इतने ही निर्णय ले रही थी कि बाद में उसके लिए पछताती थी. All her attempts to make her life good eventually made her life even worse. जो भी उसने प्रयास करी अपने जीवन को बेहतर बनाने वो और ही बुरा हो गया. So she tried to hide her failure in the garbage of religion. और इस वजह से जो है वो धर्म की कूड़े में अपने जो है हार को छुपाना चाह रही थी. She knew that Gerizim, even if I worship God in Gerizim. और वो जानती थी यहाँ की गरासिम में जो मैं उसकी आराधना करूंगा. There is not much help coming in my life. मेरे जिंदगी में वहां से कोई मदद मिलने वाला नहीं है. Problem number three. तीसरा समस्या. She thinks of a substitute. और जो चीजों की वो बदले में देखते हैं. And she thinks, oh, maybe that is God is what I want after all. और मैं वो सोचने लगी सिर्फ परमेश्वर मेरी जरूरत है. John chapter 4 verse 15 says. यूहन्ना रचित सुसमाचार 4 अध्याय उसका 15 पद कहता है. The woman said to her, Sir, give me this water
that I may not thirst nor come here to draw. स्त्री ने उसे कहा, हे प्रभु, वह जल मुझे दे ताकि मैं प्यासी ना हूं और ना जल भरने को इतनी दूर आऊं. She is thinking here. यहाँ पे वो सोचती हैं. Maybe someday far away in the future. हो सकता आने वाले भविष्य में. My deliverance might come. मेरा छुटकारा आ सकता है. She is hoping against hope. आ वो आशा के विरोध में आशा कर रही है. That her Redeemer might appear someday. हो सकता कभी ना कभी उसका छुटकारा करने वाला हो सकता आ सकता है. But she doesn't know that the Redeemer is right in front of her. मगर वो नहीं जान रही है छुटकारा देने वाला उसके नजरों के सामने खड़ा है. That the kingdom of God has already started. और परमेश्वर के राज्य पहले से शुरुआत हो चुका है. Even as she is talking. जैसे वो बातचीत कर रही है. She is thinking about that God. और उस परमेश्वर के बारे में ही सोच रही है. She is thinking about a faraway future. और बहुत दूर की एक भविष्य को सोच रही है. Like many of us think. जैसे कि हम में से कई सारे लोग सोचते हैं. We think that one day maybe we'll go to heaven. हो सकता है आप सबसे एक दिन मैं स्वर्ग जाऊंगा. The kingdom of heaven is a faraway thing. परमेश्वर के राज्य तो बहुत दूर वाली बात है. And then we wait for the day until we finally die. और जब तक हम मर ना जाए उस दिन के लिए इंतजार करते रहते हैं. There are many songs that we sing. कई ऐसे गीत हम गाते हैं. When I die, I will fly away. और मैं जब मरूंगा तो उड़ के जाऊंगा. It's not just about death. ये सिर्फ मृत्यु के बारे में नहीं. Jesus said. यीशु ने कहा. The kingdom of heaven starts right now. और स्वर्ग के राज्य इस वक्त शुरू होता है. As Jesus was saying. जैसे यीशु कह रहे थे. As that woman was saying. जैसे वो स्त्री कहने लगी. Lord. प्रभु. I know that my Redeemer will come. मैं जानती हूँ कि मेरे मसीह आने वाला है. I know that my Messiah will come. मैं जानती हूँ मेरे मसीह आने वाला है. And you know Jesus. आप जानते हैं यीशु. We have heard. हमने सुना है. That when the Messiah comes. जब मसीह आएंगे. He will reveal to us all things. हमारे लिए सब बातों को प्रकट करेंगे. Jesus said. यीशु ने कहा. Go and call your husband. जाके अपने पति को बुला के लाओ. She covers that up. और उसे छुपाने की कोशिश करती है. She says, I don't have a husband. वो कहने लगी, मैं तो मेरी कोई पति नहीं है. Jesus said. यीशु ने कहा. You are telling the truth now. हाँ, तुम तो सच कह रही हो अभी. You have married 4 people. आपने 4 लोगों से शादी कर लिया है. And this is the 5th one that you are living with. और जिसके साथ अब है, वो तो 5वां है. And even this person is not satisfied with you. मगर ये व्यक्ति भी आप में संतुष्ट नहीं है. You have married so many people. आपने इतने लोगों को शादी किया है. You have hoped upon hope. आशा के ऊपर आशा की आपने. You thought that this person will bring me happiness in my life. आपने सोचा ये व्यक्ति आपके लिए खुशियों को ला सकता है. You thought of building on this relationship. आपने इस रिश्ते के ऊपर बुनियाद बनाने की कोशिश करी. You thought that this person will bring joy in my life. आपने सोचा ये व्यक्ति जो मेरे लिए आनंद ले सकता है. You thought that this person will bring fruitfulness in my life. आपने सोचा ये व्यक्ति जो फल ला सकता है मेरी जिंदगी में. You have tried each and everything. हर एक चीज की आपने कोशिश किया है. Yet you have failed. यद्यपि आप हार गए हैं. Yet there is an emptiness in you. यद्यपि आपके अंदर खालीपन है. The very answer that the woman feared. और जिस उत्तर की जो स्त्री डर रही थी. She was receiving the very answers that. और वही उत्तर वो पा रही है. That was the answer that she got. और वही उत्तर उसने पाई है. She knelt at his feet. वो उसके कदमों में घुटने लगाने लगी. And Jesus said. यीशु ने कहा. I am the Messiah that you are talking about. और जिस मसीहा के बारे में तुम बात कर रहे हो मैं ही वो ही हूँ. I am the Messiah that you're talking about. मैं ही वो मसीहा हूँ जिसके विषय में तुमने बात किया है. My dear brothers and sisters. प्रिय भाइयों बहनों. You might be taking a garbage of religion. हो सकता है धर्म के कूड़े को उठाए चल रहे हो. You might have good knowledge about things of the world. इस संसार के विषय में कई ज्ञान आपके पास होगा. But God tells you even this day. इस दिन में प्रभु आपसे कहते हैं. Don't look for religion. धर्म को मत देखिए. Don't run after religion. धर्म के पीछे मत दौड़िए. Don't run after your caste. अपने जाति के पीछे मत दौड़िए. Don't run after your community. अपने समुदाय के पीछे मत दौड़िए. Look unto your Redeemer and your Messiah. अपने उद्धार करने वाला उस मसीहा को देखिए. And then you shall live. आप जीवित रहेंगे. Let me go once again back to this verse. और इस वचन में फिर से मैं जाना चाहता हूँ. Jesus had to go through Samaria. यीशु के लिए आवश्यकता कि समारिया से होके जाना. Can we pray? क्या हम प्रार्थना करें? Heavenly Father. स्वर्गीय पिता. Today, as your children are listening to this message. जैसे आपके संतानों के संदेश को सुन रहे हैं. Just like your word says. जैसे आपके वचन कहता है. You had to go through Samaria. आपको समारिया से जाना आवश्यक था.
This universe cannot explain the reason why. और ये संसार उसका जो वजह बता नहीं सकता है. Even today, आज भी, you are walking in the lives of your children right now. और आप उनके जीवनों में आप चल रहे हैं प्रभु. No one can explain why you are doing that. कोई भी विवरण नहीं कर सकता आप इसे क्यों कर रहे हैं. But you want to bless your children. मगर आप अपने संतानों को आशीष देना चाहते हैं. You want to meet that person in the well of life. आप उनके जीवन के कुएं में मिलना चाहते हैं. Lord, you want to bless your children. प्रभु आप अपने संतानों को आशीष देना चाहते हैं. Teach your children, Father. प्रभु अपने संतानों को सिखाइए. Lift them up, Father. उन्हें ऊंचा उठाइए पिता. Speak into their hearts, Father. उनके हृदय में बात करिए पिता. Let their hearts rise above everything. सब बातों में इनके हृदय उठने पाएं. And turn to their Redeemer and Messiah, Jesus Christ. अपने चुड़ाने वाला मसीहा यीशु की ओर मुड़ जाने पाएं. So that they may have an abundant life. ताकि उनके पास जय बहुतायत का जिंदगी हो. In Jesus name we pray. यीशु के नाम में प्रार्थना मांगते हैं. My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाइयों बहनों. I believe the program has blessed you. मैं विश्वास करता हूँ ये कार्यक्रम ने आपको आशीष दिया होगा. Do write to us. जरूर लिखिए. Till we meet again. अगली बार मिलते तक. God bless you and shalom. प्रभु आशीष दे. शालोम. नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में ना रहूंगा मेरा राजा है महान. नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में ना रहूंगा मेरा राजा है महान. नाचूंगा खोके अपना स्वाभिमान, अरे लोग कहें इस मूर्खता पर गाऊंगा मेरा राजा. नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में ना रहूंगा मेरा राजा है महान. नाचूंगा गाऊंगा पगलों के समान, होश में ना रहूंगा मेरा राजा है महान. नाचूंगा खोके अपना स्वाभिमान, अरे लोग कहें इस मूर्खता पर गाऊंगा मेरा राजा. Gaunga, mera raja hai mahan.
नाचूंगा पगलों के समान, अरे गाऊंगा मेरा राजा है महान, नाचूंगा पगलों के समान, अरे गाऊंगा मेरा राजा है If you are blessed by this program, please send your testimonies and feedbacks to Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, India. Our email ID is programs.hindi@angeltv.org. अगर आप इस कार्यक्रम से आशीषित हैं, तो अपनी गवाही और विचार हमें इस पते पर भेजिए. Angel TV, Villivakkam, Chennai 600049, Tamil Nadu, Bharat. हमारा ईमेल आईडी है programs.hindi@angeltv.org.